ले जाओ ले जाओ ले जाओ छाना, सिलेंडर हो गया खत्म, अभी सुबह बनेगा खाना। अरे छाना के साथ आओगी माटी, सुबह शाम बना जो दाल बाटी। ले जाओ ले जाओ ले जाओ छाना, सिलेंडर हो गया खत्म, अभी सुबह बना जो खाना। कैसे दिए भैया छाने? ले जाओ ना, 20 को 1, 50 का 3 छे। अरे आप तो बहुत महंगा दे रहे हो। अरे मेरे को कोई ना मैडम जी, आज तो फिर भी 50 का 3 मिल रहा है। यूँ मान लो खा रहे तो 100 को 1 ही मिल गयो। अच्छा। अरे पर इनको जलाएंगे कैसे? मेरे को तो इनमें खाना बनाना ही नहीं आता। अरे इसमें तो बहुत सूदा काम है खाना बनाना। इसको तो क्या ही नहीं जगरा लगाना है और फिर थोड़ा सा सड़काना है। सड़काने के बाद जैसे पोपड़ हो जाए उसमें बाटे का गोल गोल लोहे बना के फिर बाटे को सेक देना। बढ़िया बाटे आखिरी आखिरी बाटे सकेगी, बढ़िया उसमें घी डाल के और दाल बाटी लगा के चबड़ के लगाना है। अरे यार दे दो 50 की थी। ये लो, जोरदार बनता है इनमें तो। अरे चूल्हा पे बना ले रोटी, चूल्हा पे बना ले।